सांस को बहुत धीरे धीरे भरो और छोड़ो। बहुत धीरे धीरे भरो और छोड़ो। अब अपनी पूरी बॉडी का एक एक अंग रिलैक्स होते हुए महसूस करो। रिलैक्स होते हुए महसूस करो। आपके लंग्स कितने विशाल, कितने मजबूत। करो, आराम आराम से करो, कुछ नहीं होता। बहुत धीरे से सांस भरो और छोड़ो। सांस भरो और छोड़ो। मानो जैसे सब कुछ शांत हो गया हो, सब कुछ थम गया हो। आपके बॉडी पार्ट्स आपको थैंक यू बोल रहे हैं। थैंक यू, थैंक यू। लाइफ को ब्यूटीफुल इमेजिन करो। जिंदगी कितनी खूबसूरत है। इमेजिनेशन करो ग्रीनरी को, हरे रंग को, नेचर को, फूलों को याद करो। नेचर के बीच में खुद को विजुअलाइज करो। सांसों के साथ रहो। अपनी सांसों को लेते रहो और छोड़ते रहो। सांसों को लेते रहो और छोड़ते रहो। अब आप एकदम शांत हो चुके हो, एकदम शांत। अब आप पूरी तरह से शांत हो, पूरी तरह से शांत हो गए हो। शांत या अभी भी कोई है चिंता, डर? अभी ठीक है, लेकिन लग रहा है अभी भी लग। तो अब ऐसा करेंगे, अब हम लंग्स की एक्सरसाइज करेंगे। दोनों हाथों को ऐसे खोल लो, सांस भरते हुए खोलो, पूरा फैला दो हाथों को, गर्दन को ऊपर। ये हमारे लंग्स जो है वो एक्सपेंड होंगे। सांस को रोक के रखो। 1 2 3 4 5। सांस छोड़ते हुए रिलीज करो सांस को, आगे आ जाओ। हमारे लंग्स जो है वो स्क्वीज हो गए हैं। वापस खोलेंगे, इनको मजबूत करेंगे, फिर वापस आएंगे। सांस छोड़ते हुए, सांस लेते हुए वापस पीछे की तरफ, और सांस छोड़ते हुए वापस आगे की तरफ। करो इसको 50 टाइम, 20 टाइम्स करेंगे। अभी आप 50 टाइम्स मत करो, 20 टाइम्स। 5 बार हो गए, ऐसे करेंगे। हाँ, जो बिना कुछ सोचे, कोई विचार नहीं, पूरे खुश मिजाज से, शांति से, स्माइलिंग भाव से, अपने फेस का भाव बहुत स्माइल के साथ, पूरी खुशी के साथ अपने लंग्स को खोल दो। और फिर वापस आएंगे, फिर खोलेंगे, फिर वापस आएंगे, फिर खोलेंगे। फेस पे बहुत खुशी, कोई तनाव नहीं, कोई तनाव नहीं। और हाथों को पूरा खोलो, ऐसे पूरा खोलो। कोई तनाव नहीं, कोई चिंता नहीं। लाइफ जैसी है वैसी ही चलनी है। इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, सिर्फ आप योगा करो, अपना विचार अच्छा रखो। देखो हाथ, ये जो एल्बो होते हैं ना, इनको बेंड नहीं करना, इनको ऐसे खोलना है। ऐसे पूरे लंग्स को ऐसे खोल दो, फिर आगे आओ। ये जो लंग्स की एक्सरसाइज है ना, इससे आपका कफ कोड ठीक हो जाएगा। ऐसे हाथों को बिना बेंड किए दिखाओ क्या कर रहे हो। सांस को लेते हुए सांस भरो और पीछे आओ। पहले सांस को भरो, हाथों को पीछे रखो, फिर सांस को छोड़ते हुए आगे आना। हाँ, सांस को भरो, अब आगे आओ।
नहीं, अभी आप देखो रॉन्ग कर रहे हो। मेरा एक बार मेरा देखो, मैंने दोनों हाथों को आगे किया, अब मैं सांस भरते हुए पीछे जाऊंगी। पूरे हाथों को फैला दिया, लंग्स एक्सपेंड हो गए। अब सांस छोड़ते हुए आगे आऊंगी। जब हम सांस पीछे लेंगे तो गर्दन हमारी ऊपर जाएगी, और जब सांस छोड़ेंगे तो गर्दन नीचे आएगी। सांस छोड़ेंगे तो गर्दन नीचे आएगी, देखो ऐसे। सांस भरोगे और छोड़ोगे, सांस को भरो और छोड़ो। सांस भरते हुए गर्दन पीछे, लंग्स हमारे खुलेंगे। सांस छोड़ते हुए आगे, लंग्स बंद होंगे। बार बार लंग्स को खोलना है और बंद करना है, लंग्स को खोलना है और बंद करना है। चलो करो, जिससे हमारा कफ कोड ठीक रहे। कफ कोड को शांत करने के लिए ये आसन करो। ठीक है, अब यहीं से अब देखो, दोनों हाथों को ऐसे कर, ऐसे मुट्ठी बनाओ। हाथों की मुट्ठी बनाओ। सांस भरते हुए पीछे, सांस को भरना रोको। सांस छोड़ते हुए आगे, सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे, सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे। सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे। सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे। इससे हमारे लंग्स मजबूत रहेंगे, कफ कोड शांत रहेगा। कफ की जो, जिन लोगों की कफ की प्रवृत्ति होती है, टेंडेंसी होती है, वो शांत रहती है। कफ शांत करने का सबसे अच्छा आसन है ये। सांस भरते हुए पीछे, सांस छोड़ते हुए आगे। अब जल्दी करेंगे इसको ऐसे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। आप अभी और करो, आप तो और करो, मैं देखूं क्या क्या कर रहे हो। सांस भरते हुए पीछे और सांस छोड़ते हुए आगे। सांस को ले रहे हो, छोड़ रहे हो। अभी ऐसे राइट नोज से सांस को लेंगे, राइट नोज से। राइट नोज जो होती है वो सूर्य की नोज होती है। आपकी बॉडी में आपको हीटर की जरूरत है, गर्मी की जरूरत है, क्योंकि आपको कफ की प्रवृत्ति है। तो इस कफ को शांत करने के लिए हमें अपनी राइट नोज से सांस को लेना है और राइट से ही छोड़ना है। और लेफ्ट नोज को क्लोज कर देना है। लेफ्ट नोज को क्लोज, राइट से नो, नहीं नहीं। फेस देखो, ये देखो, गलत गलत तरीका है ये तो। देखो ऐसे नहीं करना, फेस को बिल्कुल सामने रखो, सांस को ऐसे लो। आपको पता चल रहा है मैंने सांस लिया, उसी से छोड़नी है। फेस को ऊपर नीचे नहीं करना और जोर नहीं लगाना, नहीं तो बहुत हल्का सा लेते हैं तो नोज में प्रॉब्लम हो जाती है। बहुत हल्का सा सांस लो, उसी से छोड़ो। और स्ट्रोक देने जैसे कपालभाति करते हैं ऐसे, फिर नोज से स्ट्रोक देने। पहले तो 10 लंबी गहरी सांसें लो और छोड़ो। राइट नोज से, राइट राइट नोज। हाँ हाँ लो। हाँ, फेस को बिल्कुल सीधा, उसी से छोड़ दो। 1, फिर लो, 10 टाइम्स करेंगे। 2, हाँ इसी से छोड़ो। नोज बंद तो नहीं है ना। 3, 4 करो। 5, मुंह को ऊपर नहीं, मुंह को बिल्कुल सामने, फेस बिल्कुल सामने करो। 5 टाइम हुए, आगे करो।
8 9 10। अब इसी से स्ट्रोक लगाएंगे नोज में, देखो ऐसे। सांस को लेंगे और छोड़ेंगे, शोल्डर पंपिंग, शोल्डर को पंप करेंगे। करो राइट नोज, हाँ बहुत आराम आराम से करो। हाँ बस अब यहीं से देखो, दोनों हाथों को मैं आपको दिखा दूं। दोनों हाथों को ऐसे ऊपर नमस्कार मुद्रा में लेके आएंगे, मुंह को ऊपर करेंगे और सांस को छोड़ेंगे। पहले डब्बा वगैरह सांस भरो। सांस को छोड़ते जाओ, सांस को मुंह अपने नमस्कार मुद्रा को देखो ऐसे, और सांस को छोड़ते जाओ, सांस को छोड़ते जाओ। 50 बार करेंगे, छोड़ते जाओ, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, रिलीज कर दो सांस को। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 करो, 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4। थक गए? यस मैम। 50 बार करने। लंग्स की एक्सरसाइज, लंग्स, कफ को शांत करना, ये करना बहुत जरूरी है। करो, दोबारा से स्टार्ट करो, करो। देखो ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। लेकिन आपको सांस को छोड़ना है साथ में ऐसे। सांस को छोड़ो, सांस को छोड़ते रहो, ब्रीथ आउट, रिलीज करते रहो सांस को। करो। कोई नहीं, अभी 10 टाइम्स। तो जो मेडिसिन आप खा रहे हो उससे आराम नहीं पड़ रहा? क्या? जो मेडिसिन खा रहे हो उससे आराम नहीं हो रहा, मतलब इम्प्रूवमेंट नहीं है उससे, जो मेडिसिन आप खा रहे हो कफ की, कफ कोल्ड? इम्प्रूवमेंट है थोड़ी सी। है इम्प्रूवमेंट कफ कोल्ड में? ठीक है। सांस को छोड़ो, स्ट्रोक दो नोज से, बाहर निकालो सांस को। लंग्स को खोलो बंद करो, खोलो बंद करो। अब यहीं से दोनों हाथों को, अंगूठों को ऐसे निकालो और हैंड मूवमेंट करेंगे विद भस्त्रिका। नहीं, 2 बार स्ट्रोक देने, डबल। करो 20 टाइम्स करो। 4 टाइम हो गया, 5 6 7 8 9 10। फिर करो 10 बार और 1 और करो 10 बार। क्या कर रहा हूँ? यही वाला करो, हैंड मूवमेंट का, ये भस्त्रिका आसन। 1 2 3 4 5 6 7 8। बस, थक गए? यस मैम। ओके, चलो अब ऐसे करो, हाथों को ऐसे करो, सांस भरो और छोड़ो, सांस लेते रहो और छोड़ते रहो, सांसों को लो और छोड़ो।
यहीं से चेस्ट पे सांस भरो। पूरी सांस को यहाँ भरो और यहाँ से स्ट्रोक दो। रिलैक्स। सांस को बाहर निकाल रहे हो ना, रिलीज कर रहे हो ना। करो शोल्डर पंप ऊपर करो, शोल्डर, और फिर सांस को बाहर निकालो। करो। हाँ, पहले सांस भरो और फिर बाहर निकालो। करो करो, बहुत अच्छा आसन है, करो। रिलैक्स, रिलैक्स, बस। अब डीप ब्रीथ करो, सांस को लंबा गहरा भरो और छोड़ो। रिलैक्स करो, अपने आप को शांत करो। अपने आप को शांत करो। आप पूरी तरह से शांत होते जा रहे हो, पूरी तरह से शांत होते जा रहे हो। अब बेटर फील हो रहा है? Yes, एंजाइटी, एंजाइटी गायब हुई? yes, sir. ठीक है। अपने आप को बोलो, मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूँ। मैं पूरी मैं तरह से पूरी स्वस्थ तरह से स्वस्थ हूँ। मैं मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूँ। पूरी तरह से स्वस्थ हूँ। हाँ, आई एम हेल्दी, आई एम हेल्दी, आई एम हेल्दी। I am healthy. I am healthy. I am healthy. आई एम पीस, आई एम पीस। अपने मन को बोलो, अपने मन को, कि मेरे मन तो बहुत शांत है, मेरा मन बहुत शांत है, बहुत शांत। मेरे मन तो बहुत शांत है, बहुत शक्तिशाली है। आई एम स्ट्रॉन्ग, I am strong. आई एम पीस, आई एम I am पीस। peace. मैं बहुत शांति में हूँ, बहुत शांति में हूँ। मैं पूरी तरह से शांत हूँ, पूरी तरह से शांत हूँ। आई एम जॉय, आई एम जॉय। बोलो, मैं बहुत आनंद में हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ। अपने आप को हम एक बोलो। सेकंड आए हाँ हाँ, एक सेकंड ठीक है, कोई बात नहीं। सब ठीक है ना? है? एंजाइटी तो नहीं हुई? ठीक है। अपने मन को क्या बोलोगे? कि मेरे मन बहुत शांत है, तू बहुत शांत है। ठीक है? अब बताओ मुझे, क्या क्या हुआ? आई एम हेल्दी, आई एम पीस। I am healthy. I am peace. I am strong. वेरी गुड, वेरी गुड। अब यहीं से अपने मन को अच्छी तरह से अफर्मेशन दो कि मेरे मन तो बहुत शांत है,
मैं बहुत शांति में हूँ, मैं बहुत शांति में हूँ। ऑफिस कितने बजे जाते हो? 9 बजे? हाँ 9 बजे। हाँ, तो अभी तो टाइम है। तब तक हम सूर्य नमस्कार करते हैं। चलो आओ, मंत्रों के साथ करेंगे, ठीक है? चलो नमस्कार मुद्रा में आएंगे। ओम मित्राय नमः, ओम रवे नमः। आगे आएंगे, 20 उंगलियां की डायरेक्शन में। ओम सूर्याय नमः। एक पैर पीछे, ओम भानुवे नमः। दूसरा पैर भी पीछे, ओम भगाय नमः। ऊपर देखेंगे, घुटना छाती माथा आसन पे, ओम पूष्णे नमः। भुजंगासन, भुजंगासन, ओम हिरण्य गर्भाहे नमः। आगे आएंगे पर्वतासन, ओम मरीचे नमः। जो पैर पीछे देखे गए थे उसको आगे लेके आएंगे, 15 उंगलियां एक ही डायरेक्शन में। ओम आदित्याय नमः। दूसरा पैर भी आगे, ओम सावित्रे नमः। 20 उंगलियां एक ही डायरेक्शन में, वापिस ऊपर, सही सही भुजाएं ऊपर। ओम अर्काय नमः, ओम भास्कराय नमः। ठीक है, अब फिर दोबारा करेंगे। सर से भुजाएं पीछे, कमर के निचले भाग से आगे की तरफ झुकेंगे। दूसरा पैर पीछे, फिर दूसरा पैर पीछे, पर्वतासन। यहीं से ही घुटना छाती माथा आसन पे, भुजंगासन। भुजंगासन कीजिए, इससे आपका कफ ठीक होगा, चेस्ट स्ट्रेच हो रही है आपकी। थोड़ी देर इसी पोज में रहो, सामने की तरफ देखो, इसी पोज में रहो। आओ वापस पर्वतासन। दूसरे पैर को एक ही बार दोनों हाथों के बीच में, सामने की तरफ, पूरी बॉडी खींची हुई, पैर स्ट्रेच। दूसरा पैर भी आगे, 20 उंगलियां एक ही डायरेक्शन में। वापस सर से भुजाएं पीछे और सूर्यदेव को कोटि कोटि नमस्कार। अब इसी को हम फास्ट करेंगे, 2 बार हो गया। नमस्कार मुद्रा में सर से भुजाएं ऊपर, सर से भुजाएं पीछे, कमर के निचले भाग से आगे की तरफ झुकेंगे। हाँ करो करो, एक पैर पीछे, दूसरा पैर भी पीछे, पर्वतासन। घुटना जाती माथा आसन पे, भुजंगासन, भुजंगासन। बॉडी को स्ट्रेच करके रखेंगे, चेस्ट स्ट्रेचिंग। आओ वापस पर्वतासन। जो पैर पीछे लेके गए थे उसको एक ही बार दोनों हाथों के बीच में, दूसरा पैर भी आगे, सर से भुजाएं पीछे। सूर्यदेव को कोटि कोटि प्रणाम। चलो दोबारा करो, तीसरी बार करो, देखो क्या क्या कर रहे हो आप। हाँ, सर से भुजाएं ऊपर, पीछे, फॉरवर्ड बेंडिंग, पैर पीछे। हाँ, दूसरा पैर भी पीछे, पर्वतासन। घुटना छाती माथा आसन पे। हाँ, भुजंगासन, पर्वतासन। हाँ ठीक है। अब यहीं से माउंटेन पोज, पहले तो ऐसे आएंगे, देखो पहले मेरा देखो, ये देखो, ऐसे आओ नीचे, सामने की तरफ देखो। ये जो थाई है इससे पेट चिपका हुआ रहेगा। नहीं नहीं, थोड़ा और नीचे आना पड़ेगा, थाई से पेट चिपका हुआ रहेगा। हाँ सही है, सामने की तरफ देखेंगे। अब आगे करते करते ऐसे आएंगे पर्वतासन में, पैरों को पीछे लेके जाओ, पर्वतासन में आ जाओ। पूरी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा। अब यहीं से वापस एक एक स्टेप करके पीछे आओ, सामने की तरफ देखेंगे, एक एक स्टेप हाँ पीछे आ जाओ।
हाँ, अब एक एक स्टेप आगे आओ, ऐसे सामने की तरफ देखो। हाँ हाँ, अब पट्टेकार स्थिति, पूरी बॉडी का वेट हमारा हाथों के पंजों पे और पैरों के पंजों पे। पट्टेकार स्थिति में आओ, वापस आओ पर्वतासन में। वापस पट्टेकार स्थिति, पूरी बॉडी का वेट हमारा हाथों के पंजों पे और पैरों के पंजों पे, पेट ऊपर की ओर उठा रहेगा। नहीं, देखो मेरा, देखो और अपना देखो। पट्टेकार स्थिति, देखो मेरा, देखो ध्यान से। पट्टेकार मतलब पूरी बॉडी का वेट हमारा हाथों के पंजों पे और पैरों के पंजों पे। मैंने पेट ऊपर उठा रखा है। हाँ, ठीक है, आ जाओ वापस नीचे वज्रासन में। अब यहीं से वज्रासन में आके मुट्ठी बनाएंगे और मुट्ठी को नेवल पे रखेंगे, दूसरा हाथ इसके ऊपर प्रेस करेंगे और धीरे धीरे सामने की तरफ आएंगे। हाँ, करो फिर, पांच बार करेंगे, 5 बार, 5 टाइम्स, फिर करो। आ जाओ वापस, फिर करो, फिर करो। फिर करो, फिर करेंगे। ठीक है, अब यहीं से आ जाओ पैरों के पंजों पे, पैरों के पंजों पे आ जाएंगे। यहीं से ही नमस्कार मुद्रा में आएंगे। नमस्कार मुद्रा में वापस आएंगे, फिर नमस्कार मुद्रा में और गायत्री मंत्र का उच्चारण करेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। अब यहीं से एक पैर आगे, अब दूसरा पैर आगे। अब ऐसा 5 बार करेंगे। 2 3 4 5। वापस आएंगे नमस्कार मुद्रा में, कैसे आ जाओ इस आसन में। अब बोलो गायत्री मंत्र, बोलो ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं
भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। अब आएंगे वापस, आ जाओ वज्रासन में। अब लंबा गहरा सांस भरो 2 मिनट के लिए, अपने आप को शांत करो, सांसों को भरो और छोड़ो, अपने आप को शांत करो पूरी तरह से। आप पूरी तरह से शांत हो चुके हो, पूरी तरह से शांत हो चुके हो। बहुत शांत हो चुके हो, कोई तनाव नहीं, कोई चिंता नहीं। आपकी बॉडी का एक एक अंग, आपके पैरों से लेके आपके सिर तक पूरी तरह से शांत हो चुका है। आपके पैरों की उंगलियां, आपकी नीज, थाइस, आपका स्टमक, आपके लंग्स, किडनीज, लिवर, आपका हार्ट, आपका थ्रोट, आपका फॉरहेड, नोज, ईयर्स, लिप्स, चीक्स, हैंड्स, पूरी तरह से सब शांत हो चुके हैं, सब शांत। एक एक अंग में रक्त का संचार बहुत अच्छी तरह से हो रहा है। यूनिवर्स से एक लाइट, एक डिवाइन लाइट आपके अंदर आती जा रही है। इमेजिन करो उस डिवाइन को, आसमान से, यूनिवर्स से एक डिवाइन लाइट आपके अंदर आती जा रही है, जो आपकी बॉडी के एक एक अंग को ऊर्जा से भर रही है। आपकी बॉडी का एक एक अंग ऊर्जा से भरता जा रहा है, एनर्जी से भरता जा रहा है। आपकी बॉडी अंदर से उस डिवाइन लाइट से चमकती जा रही है और सारे अंग बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। सभी अंग, आपके सभी बॉडी पार्ट्स बहुत अच्छी तरह से वर्क कर रहे हैं, बहुत खुशी में है, बहुत आनंद में है। जैसे हम लोग काम करते हैं ऐसे हमारे बॉडी पार्ट्स भी काम करते हैं हमारे लिए। तो हमारी लिवर, किडनी, लंग्स, स्टमक, पैर हमारे बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे से। और अब हम अपने सभी बॉडी पार्ट्स को थैंक यू बोलेंगे कि वो हमारे लिए कितना काम कर रहे हैं। सभी को थैंक यू, सभी के लिए ग्रेटफुल होंगे, सबके लिए थैंकफुल होंगे। आज हम अपने सभी बॉडी पार्ट्स को ब्लेस करते हैं। सांसों के साथ रहिए, हर एक आती भी और जाती भी सांस को अनुभव करते रहिए। ये सांसें जो गॉड ने हमें गिफ्ट की है, आज हम इनको अनुभव करेंगे और इनके साथ अपने आप को एकदम शांत होता हुआ महसूस करेंगे। हम बहुत शांति में हैं, हम बहुत शांति में हैं, बहुत आनंद में हैं, पूरी तरह से स्वस्थ है, पूरी तरह से स्वस्थ है, बहुत खुशी में है। उस प्रसन्नता को अनुभव करो, बहुत खुशी में है। जो हो रहा है उसे होने दीजिए और उसे देखते रहिए। आज अपनी सांसों के विटनेस बनेंगे। इस संसार में जो भी हो रहा है उसे होने दीजिए और देखते रहिए, क्योंकि हम सब देखने वाले ही तो हैं। हम सब साक्षी भाव से हर एक चीज को, हर एक पल को देखेंगे। अपनी बॉडी के हर एक अंग को जो काम कर रहा है, जो हमारी बॉडी में हलचल हो रही है, पैरों में, हाथों में, स्टमक में, हम सिर्फ उसे अनुभव कर सकते हैं। तो अनुभव कीजिए उस डिवाइन लाइट कैसे आपके बॉडी के अंदर आकर आपको ऊर्जा से भर रही है और आपकी बॉडी का एक एक अंग बहुत थैंकफुल है, थैंक यू बोल रहा है। आज आपने अपने बॉडी के एक एक अंग को ऊर्जा से भर दिया है, योगा करके और मेडिटेशन करके। तो आपकी बॉडी का एक एक पार्ट आज आपको थैंक यू बोल रहा है, थैंक यू। सबके अंदर ऑक्सीजन, रक्त संचार बहुत अच्छा हो रहा है। अब आप पूरी तरह से शांत हो चुके हैं,
पूरी तरह से शांत है। बोलो आई एम पीस, आई एम पीस। आप पूरी Peace, तरह I am से, हाँ, पूरी तरह से शांत होगा। आई एम पीस, आई एम I am पीस। peace, I am peace, I am peace. पूरी तरह से शांत, शांत हो चुके हो। कहीं कोई हलचल नहीं, विचारों की कोई उथल पुथल नहीं। अभी तक जितने विचार थे जो आपको परेशान किए हुए थे, ये क्या होगा, वो क्या होगा, मैं ऐसा कैसे करूंगा, वो क्या करूंगा, अब सब जैसे थम से गए हैं, सब जैसे शांत हो गए। अब केवल आप हैं और आपकी सांसें हैं। विचार बीच में से गायब। ये विचार ही हैं जो हमें परेशान करते हैं। जब भी विचार आए तभी अपनी सांसों के साथ आए। जैसे जैसे आप अपनी सांसों को अनुभव करेंगे, विचार बीच में से शांत होने लगेंगे, शून्य होने लगेंगे। तो लंबा गहरा सांस लो, एक बार चेस्ट में सांस को भरो और विचारों को बाहर छोड़ दो। सारे विचारों को यूनिवर्स में भेज दो, रिलीज करो नोज से अपनी सांसों को। और जितनी भी नेगेटिव थॉट्स है, नेगेटिव ऊर्जा है, सब यूनिवर्स में जा रही है। आज आपके सारे विचार गायब। गॉड ने आपको पॉजिटिव ऊर्जा से भर दिया है, उस सकारात्मक एनर्जी से भर दिया है। नेगेटिव विचार शिवाग्नि में भस्म हो चुके हैं, शून्य हो चुके हैं। आज हमने अपने सभी नेगेटिव विचारों को शिवाग्नि में भस्म कर दिया है। अब केवल हमारे अंदर सकारात्मक विचार ही है, और वो सकारात्मक विचार है, आज का दिन मेरा बहुत अच्छा हो रहा है, आज का दिन मेरा बहुत अच्छा हो चुका है, आज मैं पूरे दिन चिंता नहीं करूंगा, आज के दिन कोई चिंता नहीं, आज का दिन भगवान ने मेरे लिए बहुत अच्छा किया हुआ है, वो मुझे प्रोटेक्ट करेंगे। भगवान की कृपा से मैं हर पल हर सांस के साथ सुरक्षित हूँ। गॉड की कृपा मेरे साथ बनी हुई है, वो शक्तियां मुझे हर पल प्रोटेक्ट कर रही हैं। मेरा विश्वास भगवान के अंदर अटूट है कि वो मेरा आज का दिन बहुत अच्छा गुजारेंगे। आई एम हेल्दी, मैं पूरी तरह से शांत हूँ। मैं पूरी तरह से शांत हूँ। कुछ नहीं कर रही। क्या हुआ था कार्तिक? फोन आ गया था मैम। अच्छा, फोन आ गया। अब बताओ कैसा फील हो रहा है? सकारात्मक ऊर्जा आपके अंदर आई? डिवाइन लव, गॉड की डिवाइन एनर्जी। बताओ कार्तिक, थोड़ा ठीक लगा मैम, अब ठीक है? थोड़ा ठीक है ऐसे। थोड़ा ठीक है। दोबारा से हुई स्टार्ट प्रॉब्लम? चलो, अब थोड़ा सा चेस्ट में सांस भरेंगे और धीरे धीरे छोड़ेंगे। सांस को भरेंगे, रोकेंगे और फिर धीरे धीरे उसे रिलीज करेंगे। सांस को भरो, रोको, अब चलो दोबारा से करेंगे। सांस को भरो, रोको, रिलीज करो, रिलीज, धीरे धीरे नोज से बाहर। फिर सांस को लेंगे, चेस्ट में भरेंगे, रोकेंगे और धीरे धीरे बाहर। वेरी गुड, बहुत अच्छा कर रहे हो। सांस को भरेंगे, रोकेंगे और फिर धीरे धीरे बाहर। सांस को भरेंगे, रोकेंगे और धीरे धीरे बाहर। सांस को भरेंगे, रोकेंगे और धीरे धीरे बाहर। सही है, सही कर रहे हो।
चलो अब यहीं से शोल्डर पंपिंग करेंगे, सांस को ऊपर नीचे करेंगे, अंदर लेंगे और बाहर छोड़ेंगे। रिलैक्स, रिलैक्स करेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए अपने आप को शांत करेंगे। फिर सांस को भरेंगे, यहाँ भरेंगे और झटके से छोड़ेंगे। रिलैक्स करेंगे, आपको धीरे धीरे शांत करेंगे। अब यहीं से ही देखो, हाथों को ऐसे करो, दूसरे हाथ को ऐसे करो, दूसरे हाथ से करो, 5 बार करेंगे। बस अब यहीं से हम मुट्ठी बंद करो, सांस भरो, मुट्ठी बंद, सांस छोड़ो, मुट्ठी खोलो, सांस भरो, मुट्ठी बंद, सांस छोड़ो, मुट्ठी खोलो, सांस छोड़ो, मुट्ठी खोलेंगे, सांस भरेंगे, सांस छोड़ेंगे, मुट्ठी खोलेंगे। सांसों को जरूर भरना है, सांसों को जरूर भरना है और छोड़ना है। क्यों नहीं कर रहे कार्तिक, क्या हुआ? कार्तिक क्या हुआ? कुछ नहीं यार। तो क्यों नहीं कर रहे? और बताओ क्या क्या पसंद है तुम्हें, क्या करना पसंद है? बताओ क्या करना पसंद है, फिर वही करेंगे। डांस करना पसंद है? क्या करना पसंद है कार्तिक? पेंटिंग करना पसंद है? नहीं क्या करना पसंद है? कुछ भी नहीं? नहीं, कुछ भी करना पसंद कुछ भी करना पसंद नहीं है? नहीं। टीवी देखना, टीवी देखना कुछ भी पसंद नहीं है? है कार्तिक? नहीं, कुछ भी पसंद नहीं है। कुछ भी पसंद नहीं है? ठीक है, मुट्ठी बंद करो, सांस भरो और सांस को छोड़ो। घूमना फिरना कुछ पसंद नहीं है? घूमते भी नहीं हो कहीं? टीवी देख लेता हूँ कभी कभी। अच्छा, चलो अब यहीं से दोनों हाथों को मरोड़ो, पीछे की तरफ लेके जाओ।
आपके हाथ का। हाँ, हाथों को पीछे की तरफ लेके जाओ, मरोड़ो हाथों को, नसों को खोलो अपनी एक एक। हाथों को नहीं, ऐसे नहीं, हाथों को बिल्कुल पीछे कर देना है, बिल्कुल पीछे ऐसे कर देना है, मोड़ देना है और फिर रुकना है उसमें। हाथों को बिल्कुल पीछे मोड़ के रखो। हो गया। हो गया? चलो अब हाथों को ऐसे करो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 50 टाइम्स करेंगे। 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2. Oh, sorry, 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5. चलो अब यहीं से अब हम करेंगे साइड में। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5. बस अब यहीं से ऐसे ऐसे करो, हाथों को, फिंगर्स को ऐसे ऐसे करो नीचे की तरफ, नीचे की तरफ। जैसे मेरा देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5. चलो अब यहीं से ये वाली एक्सरसाइज करेंगे। लंग्स को पीछे, हाथों को पीछे, सांस भरते हुए और सांस छोड़ते हुए आगे करके दिखाओ मुझे 10 बार। 1 2 3। सांस देखो, अभी देखो रॉन्ग कर रहे हो आप, देखो ऐसे करना है, ऐसे करके सांस भरते हुए गर्दन को ऊपर, और ये जो सारा एरिया ना चेस्ट को स्ट्रेच करना है ऐसे, जिससे कि हमारा जो कफ कहीं पे जमा हुआ है वो सारा बाहर आएगा ऐसे, और फिर सांस को छोड़ते हुए आगे। हाँ करो। हाँ, चेस्ट को पूरा ऐसे स्ट्रेच करेंगे। हाँ करो। 4 5 6 7 8 9 10। वेरी गुड। अब यहीं से देखो, दोनों हाथों के थंब को मैंने बाहर निकाला, मुट्ठी को बंद किया, और मैं शोल्डर से सांस भरते हुए पीछे लेके जाऊंगी और झटके से सांस छोड़ते हुए वापस आऊंगी, और जब मैं पीछे लेके जाऊंगी तो मुट्ठी खोलूंगी, वापस आते हुए मुट्ठी बंद करूंगी। देखो ऐसे। हाँ ऐसे मुट्ठी बंद करनी है और खोलनी है। ये देखो ऐसे, ये देखो, थंब को बाहर निकाला, पीछे लेके गई तो मेरे हाथ खुले हुए, और जब बाहर वापस आऊंगी तो मुट्ठी बंद। क्या हुआ? कुछ नहीं। मेरे को लगा शायद तुम्हें देर हो, इतनी भी एंजाइटी मत लो, जो होना है वो टाइम पे ही होगा। ठीक है, अब आंखें बंद करेंगे, सांसों को भरेंगे और छोड़ेंगे। सांसों को भरेंगे और छोड़ेंगे।
अब यहीं से थोड़ा सा मेरे को स्माइल करके दिखाओ, हंस के दिखाओ, थोड़ा सा, सिर्फ थोड़ा सा खुश होके दिखाओ। ये थोड़ा सा खुश हुआ तू। चलो थोड़ा सा और खुश होके दिखाओ। ये चीजें तो थोड़ा सा याद रखने क्या हो। दिखाओ, खुश होके दिखाओ कार्तिक। इतना सा आ रहा है तुम्हारा, इतना करो। कार्तिक थोड़ा सा और खुश हो जाओ। खुश होने में मैं इतनी कंजूसी कर रहा हूँ। बस इतना से खुश हो गए। थोड़ा सा और खुश हो, थोड़ा सा और। ऐसे हंसो। अभी हंसी नहीं आ रही कार्तिक? नो मैम, नहीं, नो। जाने की चिंता है। हाँ। चलो कोई नहीं, बाद में हंस लेना, ऑफिस जाने के बाद हंस लेना अकेले बैठ के। ऐसे नर्व्स को। तुम मेरे को हंसाओ, मुझे हंसाओ। मुझे कैसे हंसाओगे? आप पहले ही हंस रहे हो। मैं अब भी हंस रही हूँ, अब बताओ। मुझे हंसाओ। और मैं तुम्हारी तरह इतना हंस रही हूँ। हंसाओ कार्तिक। कैसे हंसाओगे मुझे? कैसे? हंसाओ। हंसा नहीं सकते? हाँ। ऐसे से करो। और क्या आता है करना? कार्तिक और भी कुछ करके दिखाओ। और करके दिखाओ, और कैसे हंसाओगे मुझे? और क्या क्या करना आता है? मैम लेट हो गया, क्लास ओवर करें? ठीक है। तुम्हें बहुत जाने की जल्दी है, लेकिन मैं समझ सकती हूँ जाने काम। की। ओके, बाय कार्तिक, हैव अ गुड डे। बाय मैम, थैंक यू।